ये जैसलमेर की फैक्ट्री क्यों छोड़ के जानी पड़ रही है, चलो बताता हूँ। तो हम लोग जी, मेरा नाम मूलचंद कुमार था, मैं राजस्थान से बिलोंग करता हूँ। मुझे जैसलमेर आने पर पता चला मुझे सीएनसी के साथ ये भी मशीन चलानी पड़ेगी और ये फॉरेक्स मशीन मुझे आती नहीं है, इसीलिए मैं इस फैक्ट्री को छोड़ के जा रहा हूँ वापस जोधपुर के लिए, क्योंकि जोधपुर आ रखा है मुझे काम। यहाँ पे आगने पर हमने लिए पानी की बोतल, चॉकलेट कॉर्न, और आप देख पा रहे हो जैसलमेर का बाहर का व्यू कैसा, कितना शानदार व्यू है। हम पहुंचने वाले हैं जोधपुर। जोधपुर पहुंचने पर हमने ले लिया चॉकलेट कॉर्न, क्योंकि हम पहुंच गए थे राय का बाग बस स्टैंड। यहाँ से हमें जाना था हमारी फैक्ट्री की ओर। फिर हम आ गए फैक्ट्री की ओर, जो कि आप देख पा रहे हो सुबह सुबह का कितना अच्छा व्यू है, और ऊपर लगी है सोलर प्लेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।